अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ आपका यूट्यूबर फ्रेंड शाहज़ेब। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हैं। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो आप सब्सक्राइब करना चैनल को मत भूलिएगा। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। आपने अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और आप किसी का भी अगर नाम लिखना चाहते हैं, मिसाल के तौर पर मेरा अपना एक फ्रेंड है असद, मैं उसका नाम लिखता हूँ ASAD। किसी का भी नाम लिख के आपने लिखना है FMTR। अच्छा, अब यहाँ पे आ गया जी, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन मिस्टर असद, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। तो मैं ऐसे कर लेता हूँ, असद प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। तो आपने यहाँ पे से डाउनलोड कर लेना है, ये डाउनलोड का ऑप्शन है, डाउनलोड, ओपन। Asad, please pick up the phone. Asad, please pick up the phone. Asad, please pick up the phone. इसी तरह मेरे दोस्तों, हम किसी का भी आप नाम सर्च कर सकते हैं। मिसाल तो पर मेरा एक और दोस्त है वजाहत, मैं उससे सर्च करता हूँ WAJAHT, वजाहत जी, वजाहत पिक अप द फ़ोन, इसे डाउनलोड। Wajahat, please pick up the phone. Wajahat, please pick up the phone. Wajahat, दोस्तों, आज की वीडियो इसी पे एंड होती है। तब तक के लिए अपने भाई शाहज़ेब को याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।